इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे ये रील इतनी वायरल हो रही है ना, और नो डाउट होनी भी चाहिए। ये इतना सुंदर जो लगता है देखने में, आप खुद देख सकते हो, बिल्कुल मैजिकल जैसा व्यू होता है इसका। तो आप ट्राई कर सकते हो। उसके लिए 1 गिलास पानी में आप थोड़ा सा नमक और हल्दी डालो, और बस देखो, रूम में बिल्कुल अंधेरा होना चाहिए। पर हाँ, अब इसे ट्राई करने के बाद क्या करोगे, तो इसके बाद इस पानी की आप रेसिपी बना लो। वैसे तो आप ऐसे भी पी सकते हो, वरना रेसिपी बना लो, जिसके लिए मैंने क्या क्या डालना है वो सारी चीज़ें लिख दी हैं। हाथ में लगाओ ऑयल, छोटे छोटे से बॉल्स बनाओ और इसे डीप फ्राई कर लो, और इसे चटनी और शाम को चाय के साथ खा के देखो। और ये वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि बहुत ही मस्त रेसिपी थी ये।